अस्सलाम वालेकुम, जानी के सुखेद से टुकटा को आज एक मरतबा से फिर आए हैं मोबाइल के शॉप में। भाई ने दिए हैं सीगो मोबाइल भाई को। भाई आया है सरियाब से, तो आइए भाई से पूछते हैं कि भाई को ये फ़ोन किस तरह रेट में मिला है और इसके साथ लाया हुआ है नहीं हुआ है। आज भाई से पूछते हैं। 23,000 में आपको मिला है। अच्छा मोबाइल है। अच्छा मोबाइल है जी। अच्छा तो आ जाइए भाई जकात बाजार में, ये मोबाइल का शॉप अली महाराज मोबाइल में आ जाइए। माशाल्लाह ये बहुत खूबसूरत बंदा है, काकड़ है, हमारा भाई है, बहुत प्यारी मोबाइल देते हैं।